मार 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 मार। हाँ और क्या, हाँ तो पकड़ना, मार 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 दे मिली। हाँ मार मार साले को, हाँ और क्या, मार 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 मार। तो भाई दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप दिल्ली में सफ़र कर रहे हो कभी भी, तो भाई ऐसे ऐसे जेब कतरों से सावधान रहे। भाई ये क्या काम करते हैं, आपके आगे बोझ देंगे, मतलब जैसे इसने बैग का बोझ दिया और फिर भाई इसके पैसे जो है निकालने वाला था यो, अब देखो इसने पकड़ लिया तुरंत, देखो इसने मुंह में से काटा ब्लेड, जैसे इसने गुट मारना चाहा मुंह में से ब्लेड भी काटते हैं, ब्लेड भी मार देते हैं। ये कट्टनबाज होते हैं साले, इन पर सख्त से सख्त नज़र रखे मेरे भाई, और वीडियो शेयर